ये तो फिलहाल भाई दो बाइकें अपने साथ, एक है ड्यूक 250 जेन 3 और अपनी बाइक पीछे लगी है। बाकी भाई यहाँ तुम देख सकते हो ये स्टॉक है पूरी, लेकिन और उसमें थोड़ा एग्जॉस्ट लगा है जो तुम्हें पता है। मज़ा तो आ रहा है, मज़ा तो आ रहा है। एक आदमी और होते ना तो वही एक दो बंदे और जोड़ेंगे, मज़ा आ जाएगा, अपना ग्रुप ही बन जाएगा। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। सो गाइस, क्या हाल है आप सभी के? होप करता हूँ बढ़िया ही होंगे और होने भी चाहिए। तो फिर ये तो फिलहाल भाई दो बाइकें अपने साथ, एक है ड्यूक 250 जेन 3 और अपनी बाइक पीछे लगी है। बाकी भाई यहाँ तुम देख सकते हो ये स्टॉक है पूरी, लेकिन और उसमें थोड़ा एग्जॉस्ट लगा है जो तुम्हें पता है, जो कि ये है क्रापोविक का एग्जॉस्ट। यहाँ देख सकते हो तुम। और बाकी आज होगी हाइपर राइड। बाकी चलो चलते हैं, चलो आ जाओ स्टार्ट। भाई भाई तुमने कमेंट करा था कि भाई तुम्हें चाहिए ऐसा कुछ कि भाई वो क्या बोलते हैं हाइपर राइड हो, ONGC जाना है, ठीक है। जब साथ में एक राइडर होगा तो तुम्हें मज़ा आएगा। तो भाई ले आया मैं राइडर, और भाई अब तो मज़ा आना चाहिए भाई तुम्हें। अब तो लाइक कर दो इसी बात पे वीडियो पे। चौक पे गाइस ज़्यादा ही भीड़ लगी हुई थी इस साइड में, तो आगे गलियों से ये सही चीज़ है। बाइक का ना बाहर को नहीं कर सकते ऐसे। बाकी चलो अब खींचेंगे, रोड पे आ गए बढ़िया। ऐसे ही कर देना है। पेट्रोल पंप से मुड़ जाएंगे चलो।
बाकी दिन में ब्लॉग डालता हूँ उससे कंपेयर करो, देखो मैं ट्रैक की बात तो यहाँ से लेफ्ट ले लेंगे। तो फिर मैं पीछे हूँ, अब मैं निकल गया तो भाई मैं भी आगे निकलने दूँगा। मज़ा मज़ा तो आ रहा है, मज़ा तो आ रहा है। एक आदमी और होते ना तो सीन है वही, एक दो बंदे और जोड़ेंगे, मज़ा आ जाएगा, अपना ग्रुप ही बन जाएगा। देहरादून में खैर आ देंगे। चलो हो जाए। पीछे हो गया था भाई, अभी आगे पुलिस वाले की गाड़ी मेरे सामने चल रही थी, वो जानी थी एक भी अरे वो पुलिस वाले की गाड़ी मुझे आगे ही नहीं जान दे रही, वो पुलिस वाले की गाड़ी आगे ही नहीं जान दे रही थी। बस इतनी बड़ी थी और कितनी पतली रोड थी, तो उसमें मैं साइड से भी नहीं निकाल सकता। वही एक ऐसा रूट है जहाँ पे तुम ओवरटेक नहीं कर सकते भाई। अगर ऐसी रोड होती ना ये वाली, तो मैं निकाल दूँगा आगे, तो ज़्यादा पतली है। जल्दी वो वाली है ना यार, स्कूटी गाड़ी लगी रहती है।
सीन हो रहा है, एक बार मैं निकल जा रहा है, एक बार भाई निकल जा रहा है। ज़्यादा पीछे हो गया यार। देखना तो पड़ेगा यार। अरे अरे आ गया भाई, आ गया। बेकार है भाई यहाँ पे। तो बिल्कुल नेक बाय नेक रहे हो, ठीक है। लेकिन ट्रैफिक लेवल क्या है यार, क्या बोल रहे हैं। अभी हम दोनों का ही घर आने वाला है, पता है। भाई का पहले, मेरा बाद में है। भाई रह गया बहुत पीछे, चेक कर रहे हो तुम, दूर दूर तक नहीं है। हम दोनों में से जो भी गैप निकाल ले रहा, फिर वो आगे ही है बिल्कुल। जब भाई आगे तो वही, और फिर जब मैं तो मैं। तो चलो भाई, आई होप तुम्हें ये ब्लॉग बढ़िया लगा होगा। बाकी जैसा भी लगा है कमेंट सेक्शन में बताना, और लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, और अगर ऐसे बस तो कमेंट करना, ठीक है। देखते हैं 2-4 और बाइक वालों को पकड़ लेंगे, और क्या। बाकी भाई का अभी चैनल तो नहीं है, भाई ने शुरू मतलब करा नहीं है अभी ना मोटो ब्लॉगिंग ढंग से। तो चलो गाइस, मिलते हैं किसी और ब्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर। और भी भाई है कहाँ, लेकिन कहाँ थे? मैं तो पीछे रुका हुआ था टपरी पे। अच्छा मैं सोचा पीछे काफी जाम लगा है। हाँ भाई, चलो बाय फिर, ठीक है। ओके, मिलते हैं। चलो मिलते हैं।